हम बनाने जा रहे हैं हमारी बकरियों के लिए गोट फार्मिंग। गोट फार्मिंग का काम चल रहा था तो हम चल देते हैं गैस को भरवाने के लिए, क्योंकि गैस भी ख़त्म हो गया था। गैस को भरवाने के बाद हमारे मामा जी ने बकरियां अंदर बांध दी थी। इतने में हम अपने चीते को लेकर चल देते हैं चूरी कट्टी को लेने के लिए। मामा जी और दोनों चूरी कट्टी डालकर हम दोनों आ जाते हैं घर पर। हमें अपनी गोट फार्मिंग बहुत अच्छे से बनानी है, अपनी बकरियों के लिए फुल सुविधा रखनी है। हमें गोट फार्मिंग बनाने में बहुत खर्च हो जाएगा। हम अपनी गोट फार्मिंग 25 फीट लंबाई और 15 फीट चौड़ाई बना रहे हैं। हमारी इसमें बहुत बकरियां आ जाएगी। हमें अपने चीते को लेकर खेत पर भी जाना था, क्योंकि वहाँ से लाना था। हमें चद्दर इतने में लग जाती रोटी, तो रोटी खा के हम अपने चीते को लेकर चल देते हैं खेत पर। चद्दर डालकर हम चल देते हैं घर पर। घर पर आकर देखा तो अपना इतना काम हो गया था हमारी गोट फार्मिंग का।